दोस्तों जब मैंने इसको पैक से बाहर निकाला तो यहाँ पे कुछ इस तरह की नज़र आ रही है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्लिपकार्ट प्लस का लोगो लगा हुआ है और यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स दी गई है कीबोर्ड के बारे में। मैं इसको आपको बाद में दिखलाऊंगा, सबसे पहले मैं इसको ओपन करके देखता हूँ। दोस्तों इसकी बाइंडिंग आप देख सकते हैं कितनी खतरनाक बाइंडिंग दी गई है, चारों तरफ से ज़बरदस्त तरीके की बाइंडिंग दी गई है। यहाँ पे आप फ्लिपकार्ट प्लस का लोगो और देख सकते हैं। दोस्तों चलिए मैं इसको एक एक धीरे धीरे करके ओपन करता हूँ। चलिए दोस्तों मैं इसको कवर से बाहर निकाल लिया। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई का लोगो आपके सामने नज़र आ रहा है। दोस्तों ये कीबोर्ड 500 की रेंज में बहुत ही बेस्ट क्वालिटी की आपको कीबोर्ड मिल सकती है। ऐसे कीबोर्ड अगर मार्केट में आप लेने जाए तो इसका प्राइस लगभग 800 से 900 रुपये के आसपास आती है। दोस्तों 500 रुपये की रेंज में बहुत ही स्मार्ट कीबोर्ड है। इस तरीके की बाइंडिंग है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसमें दोबारा से बाइंडिंग दी गई है, बेहद ही ज़बरदस्त तरीके की वापस से बाइंडिंग है। दोस्तों इतनी ज़बरदस्त बाइंडिंग आप देख सकते हैं। देखते हैं इसमें क्या क्या है। चलिए बाइंडिंग को मैं उखाड़ के बाहर फेंकता हूँ और ये रही आपके सामने स्मार्ट बाई कीबोर्ड मल्टी डिवाइस। चलिए मैं इसको सीधा करके आपको दिखला देता हूँ। दोस्तों ये रही फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई कीबोर्ड। आप यहाँ पे फ्लिपकार्ट का लोगो देख सकते हो और आप इस कीबोर्ड के बटन पे एक बार ज़रा ध्यान दीजिएगा। कीबोर्ड के बटन बहुत ही सॉफ्ट है, यहाँ पे कोई आवाज़ नहीं आ रही है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं एक थैंक यू मैसेज करके एक लेटर डाला हुआ है। थैंक यू फॉर गिविंग दिस कीबोर्ड एट होम दैट लव्स द साउंड्स ऑफ फिंगर्स वर्किंग एट लिटिल टाइल्स, और नीचे फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई का लोगो लगा हुआ है। दोस्तों ये यूज़र गाइड है जो कि मैंने इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कि किस तरह से आप लैपटॉप से इस कीबोर्ड को कनेक्ट कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कितनी ही ज़बरदस्त कीबोर्ड आपको नज़र आ रही है सामने से। दोस्तों बिल्कुल ही परफेक्ट कीबोर्ड है, बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके बटन काफ़ी सॉफ्ट और मुलायम है। दोस्तों स्पेस बटन भी काफ़ी कमाल का है। बहुत सारे कीबोर्ड में हम लोग देखते हैं कि स्पेस बटन फंसना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन इसका स्पेस बटन काफ़ी कमाल का है। आपको टाइपिंग करने में बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस मिल सकता है। दोस्तों USB कनेक्ट दिया है, PC और लैपटॉप के साथ कनेक्ट करवा सकते हो और उसके बाद इस कीबोर्ड में टाइपिंग का आनंद उठा सकते हो। दोस्तों ये थी आपको फ्लिपकार्ट की स्मार्ट बाई कीबोर्ड विद इन 500 की रेंज में। आपको यह वीडियो कैसा लगा, या फिर अगर आपको इस कीबोर्ड से रिलेटेड किसी भी तरीके का डाउट्स या फिर कोई और ताज़ा नई जानकारी चाहिए तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं आपको उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। दोस्तों इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से जाके इसके फीचर्स चेक कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसे ही कोई ज़बरदस्त टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। और हाँ दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलिएगा, ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों। थैंक यू, बाय बाय।